soil profile, soil horizons, physical weathering, and weatherability. You must be thinking that what I am talking about. Yes, these are the topics of today's session. Welcome back. I wholeheartedly welcome all of you to another session of Fundamentals of Soil Science being brought up by CropCos, one of the largest online education platform for your agricultural competitive exams. I, Abhishek Pal, will be delivering the third session of Fundamentals of Soil Science today, and today's session is very interesting, very enthusiastic, very super informative, because our topics today, these are the core areas from where you will be asked questions in your examination. So let us start, and I hope you all will stay connected, and we will conclude one of the best session of all the time today. So this is our team with whom you all are acquainted. So these are the topics: soil profile, horizons, soil components, physical weathering, and weatherability. So first of all, what is soil profile? Soil profile means, it may be defined as a vertical section. क्या है ये? Vertical section है, not horizontal. Horizontal means flat, vertical, okay? Depth wise, it is a vertical section through a soil, okay? That represents many sequence of horizons. For example, O, A, E, B, C, and last में आपका R. R is bedrock, okay? Now, this sequence or layers of horizon A, O, B, C, mainly they differ from one another. Means, एक दूसरे के बीच difference है, but there is also a similarity in terms of its genetic, you know, composition. Genetic composition means, हम genetic से क्या समझते हैं? Means, a parental connection, means from which the soil is formed. Okay, so there is a genetic relation, and also the connection of parent material from which the soil is formed. Okay, ये है आपका soil profile का basic idea. Okay, so this particular profile, it will give you a historic record. आपको information देगा कि ये जो soil है वो किस parent material से formed है. Okay, how much time, origin, classification, assessment, all this information we will get from this particular horizon. Okay, so सबसे पहले हम देखेंगे, हम सबसे पहले organic horizon की बात करेंगे. O means organic horizon. It results from the decomposition. Okay, chemical decomposition of plant and animal residue. और ये basically forest में पाया जाता है. In forest, you will not find O horizon in Rajasthan. You may not find it in Gujarat. Why? Because of the prevailing environment and conditions. बहुत ज़्यादा गर्मी के कारण नहीं मिल सकता है. And due to lack of forest cover. Okay, clear. आगे बढ़ते हैं. A horizon. Guys, A horizon जो है, आप ये देख लो फोटो, ये जो मैंने कवर किया है ये आपका O horizon. उसका नीचे का जो पोर्शन है, this is your A horizon. A horizon का मतलब है horizon of washing out or alluviation. Confuse मत होना, E है. Okay, it is E, not A. यहाँ पे क्या होता है? Whenever there is any rainfall, okay, heavy rainfall हुआ, heavy irrigation,
एनी सॉर्ट ऑफ प्रेसिपिटेशन क्या होता है, ये जो ऊपर के जो मेटेरियल्स है, ओके जो ए में जो मेटेरियल्स है वो थोड़ा नीचे चले जाते हैं, ओके दे आर लीच्ड आउट, ओके यहाँ से वो वॉश आउट हो जाते हैं, नीचे चले जाते हैं, इसलिए ए होराइजन को होराइजन ऑफ वॉशिंग आउट इट इज सेड, ओके। नाउ ए होराइजन इट इज डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट्स, A1, A2 एंड A3। A1 मीन्स जो A1 है वो सबसे ऊपर का पार्ट है, ओके सो दैट इज द अपर मोस्ट पोर्शन ऑफ द मिनरल सॉइल होराइजन व्हिच इज रिच इन ऑर्गेनिक मैटर, ओके एंड इट इम्पार्ट्स डार्कर कलर। ऑब्वियसली ऑर्गेनिक मैटर होगा तो मतलब सॉइल ब्राउन होगा, ये आपका ब्लैक हो सकता है, ओके अगर ह्यूमस है तो वो ब्लैक हो सकता है, नहीं तो वो डार्क ब्राउन होगा, ठीक है। उसके बाद आपका A2 को हम क्या बोलते हैं, सी आई एम राइटिंग इट, A2 इज ऑल्सो कॉल्ड एज ई, जैसे कहीं कहीं पे आपको लिखा होगा ओ ए ई डी सी, ओके ई मतलब A2, तो ई से मैक्सिमम वॉशिंग आउट हो जाता है, ओके दोनों के बीच क्या डिफरेंस है, कलर डिफरेंस, A2 इज लाइटर इन कलर, ओके A2 इज लाइटर इन कलर, सो फ्रॉम दिस होराइजन मैक्सिमम वॉशिंग आउट, ओके एंड एल्यूविएशन ऑफ आयरन एल्यूमिनियम ऑक्साइड्स अदर वेरियस सॉल्युबल कंपाउंड्स दे टेक प्लेस, क्लियर। उसके बाद है आपका A3, A3 मीन्स ये एक ट्रांजिशन है ए और बी के बीच, मीन्स दिस इज द मिडिल ट्रांजिशन लेयर ऑफ बोथ, ओके एंड इट इज इट ये हो भी सकता है इस कंडीशन में, इन सम कंडीशंस इट मे नॉट बी देयर, ओके एंड A2 होराइजन जो है दैट इज ऑलमोस्ट लाइक A1 एंड A, ओके तो यहां से आपको A2 याद रखना है, A2 इज ई, A2 को हम ई बोलते हैं, क्लियर। आई थिंक ए तक सबको समझ में आया, ओके गाइस प्लीज टेक ए लुक इनटू द फिगर, ये फिगर पे आप ध्यान दो तो समझ में आएगा। नेक्स्ट हम चलेंगे बी होराइजन पे, ओके बी होराइजन जो है दैट इज द रिवर्स ऑफ ए, जो बी होराइजन है दैट इज द रिवर्स ऑफ ए, मीन्स ये है आपका यहाँ पे वॉशिंग आउट था, यहाँ पे आपका आ जाएगा इन, ये पे था एलुविएशन, यहाँ पे आपका आ जाएगा इल्यूविएशन आई, ओके आपको टर्म से कैच करना है आई। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये जो ऊपर के होराइजन से मीन्स ए से आयरन एंड एल्यूमिनियम ऑक्साइड्स अदर सोल्युबल कंपाउंड्स जो भी पार्टिकल्स लीच आउट हो गया वो जाके बी में डिपोजिट हो जाएगा, एक्यूमुलेट हो जाएगा, ओके देयर विल बी एक्यूमुलेशन, देखो मैंने एक लाइन पे मेंशन किया एक्यूमुलेशन ऑफ मिनरल फ्रॉम अबव होराइजंस, ठीक है ये इसका कॉन्सेप्ट है, ये बेसिकली आपको इतना याद रखना है, ठीक है। बी होराइजन में एक और बात क्या है, बी होराइजन को हम सब सॉइल भी बोलते हैं, ठीक है, जो क्रॉप कल्टीवेशन में इंपॉर्टेंस है बट नॉट दैट मच, ए होराइजन इज मोर इम्पॉर्टेंट इन टर्म्स ऑफ क्रॉप कल्टीवेशन, बी भी इंपॉर्टेंट है बट बी को हम सब सॉइल में लेते हैं नॉट सरफेस, ओके बट फ्रॉम पेडोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू बी होराइजन इज ऑल्सो इक्वली इंपॉर्टेंट, ओके। बी होराइजन में क्या हो सकता है, कहीं कहीं पे यू कैन गेट कैल्शियम कार्बोनेट प्रेजेंस, कैसे, ड्यू टू प्रेसिपिटेशन, ओके ड्यू टू इवापोरेशन, एरिड क्लाइमेटिक कंडीशन में कैल्शियम कार्बोनेट के चांस आपको मिल सकता है, ओके इन एरिड कंडीशन, ओके सो अगेन B1, B2 एंड B3, सो B1 इट्स अगेन इट इज अ ट्रांजिशन होराइजन बिटवीन ए एंड बी, ओके इट इज अ ट्रांजिशन होराइजन बिटवीन ए एंड बी व्हिच इज हैविंग प्रॉपर्टीज लाइक बोथ, ओके एंड इन सम कंडीशंस इट मे बी प्रेजेंट और इट मे बी समटाइम्स एब्सेंट, क्लियर। उसके बाद है आपका B2, सो B2 मीन्स दिस इज द लेयर और दिस इज द सब डिविजन ऑफ बी वेयर द मेजर एक्यूमुलेशन टेक्स प्लेस, बी में एक्यूमुलेशन होता है बट टू बी मोर स्पेसिफिक द एक्यूमुलेशन टेक्स प्लेस इन B2,
Okay, so this horizon is considered as the horizon of maximum accumulation of iron and aluminium compounds or whatever soluble compounds was present in the upper horizon, which is leached down in the below horizon. Clear है इतना तक concept? Okay, and यहाँ पे क्या है B2 में organic matter का content थोड़ा सा ज्यादा हो सकता है. Okay, ऊपर से जो leach out करके नीचे आया है, okay, the content it may be somehow more. In general, it can be higher. Okay, so this much is from this part. Next we have is C horizon. So C horizon means it is the unconsolidated mass underlying A plus B horizon. Okay, it is the unconsolidated mass underlying A plus B horizon. C means something where there is the biological activities are very poor. In terms of crop cultivation, the importance is very less. ये A और B, sorry, उसके after A and B, the C horizon is coming. And this is not much affected by the soil forming processes and factors. Okay, so C को हम parent material भी बोल सकते हैं. Okay, so this is up to your C. Okay, so I hope इतना तक सबको समझ में आया. And C horizon में one thing about C horizon is it may or it may not be same. Okay, means it may not represent 100% the parent material from which this horizon is. Clear? आप यहाँ पे फोटो देखो, A plus B is solum, that is important. A plus B plus C is regolith, means यहाँ तक. This is regolith. ये MCQ में पूछा जाता है, एग्जाम में ICR JRF में भी पूछा गया था. A plus B plus C is regolith. Please remember. Okay. Last में आपका R. R means ये वो material है that just lies above the bedrock. R means bedrock. Okay. So it includes all the weathered material basically. Okay, it lies below A, B and C. Okay, so bedrock it represent करता है कि वहाँ पे कौन सा rock था, कौन सा mineral था. Okay, from what the formation is taken place, weathering, regolith. Okay, so this much concept is sufficient from soil profile part. We'll move on to the next part. Okay, हम आगे देखते हैं क्या है. So I hope soil profile आप सबको clear हो गया. ओके, एमसीक्यूज के लिए मैंने बता दिया क्या क्या इंपॉर्टेंट है. जस्ट यू नीड टू फोकस एंड इन केस ऑफ एनी प्रॉब्लम कम्युनिकेट टू मी एंड प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल फॉर बैक टू बैक लेक्चर्स एंड नोटिफिकेशंस रिगार्डिंग योर क्लासेस. नेक्स्ट हम विल प्रोसीड विद फिजिकल वेदर. ओके, इन आवर लास्ट क्लास वी डिस्कस्ड अबाउट What we discussed in our last class, we discussed about chemical weathering. Okay, so आज हम देखेंगे physical weathering. Guys, physical weathering जो है, it is basically a mechanical process or physical disintegration. यहाँ पे भी कुछ agents, कुछ agencies work करते हैं. वो कौन-कौन हैं? Temperature, wind action, action of freezing, glacier. Okay, and water. ये पांच agencies they are responsible for physical weathering. ठीक है? So physical weathering जो है, ये थोड़ा सा arid condition में ज़्यादा pronounced है. And chemical weathering जो है, that is more pronounced in yes, which condition? मैंने last class में आपको बताया था. That is more pronounced in humid tropical condition. Very important from objective point of view. मार्क किया जाएगा. सो लेट अस स्टार्ट फर्स्ट विद टेम्परेचर. ओके, सो प्लीज टेक अ लुक इनटू दिस पिक्चर. इन केस ऑफ टेम्परेचर व्हाट हैपेंस, ये आप मान लीजिए आपका पत्थर है, ये पत्थर का दिस इज द बॉडी ऑफ रॉक. ओके, सो बेसिकली पत्थर जो होता है दैट इज
what you can say, that is a composition of minerals. ये मोनोमिनरेलिक भी हो सकता है या पॉलीमिनरेलिक भी हो सकता है. पॉली मीन्स मेड अप ऑफ मेनी मिनरल्स, ओके. मोनो मीन्स मेड अप ऑफ सिंगल मिनरल. तो कंसेप्ट क्या है, अभी मैं साइंस पे फोकस करूंगा, कंसेप्ट पे. देखो, ड्यू टू डाइअर्नल टेम्परेचर चेंजेस, क्या बोला मैंने, डाइअर्नल टेम्परेचर चेंजेस मीन्स डे टाइम एंड नाइट टाइम. व्हाट हैपेंस इज एज अ रिजल्ट ऑफ डाइअर्नल टेम्परेचर, मतलब दिन में ज्यादा गर्मी, रात को ठंडा, ओके. द रॉक्स गेट हीटेड ड्यूरिंग द डे, ओके. दिन में धूप के कारण जो रॉक्स है वो जल्दी गर्म हो जाते हैं, ओके. ऑन द अदर हैंड एट नाइट द रॉक्स कूल्स डाउन, ओके. तो डिफरेंट मिनरल इन द रॉक्स दे हैव डिफरेंट एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन. तो ये जो आपका एक्सटेंड होता है, कहीं पे स्वेलिंग होती है इन द डे टाइम, ज्यादा गर्मी हो जाती है, रात को ठंडे ठंडक हो जाती है. सो दिस डायर्नल टेम्परेचर वेरिएशन, हीटिंग एंड कूलिंग, ऑल्टरनेट हीटिंग एंड कूलिंग, इट डिसइंटीग्रेट्स द रॉक, या तो ये जो उसका सरफेस लेयर है उसको पील ऑफ कर देते हैं. आप नेक्स्ट पिक्चर देखो, यहाँ पे सीयर, ये जो कवर है ये मिसिंग है. क्यों मिसिंग है, बिकॉज इट हैज एक्सपेल्ड, ओके. वहां पे एक्सफोलिएशन हुआ है, दैट इज दैट फेल डाउन. सो दिस इज एन इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर इन फिजिकल वेदरिंग. मैंने यहाँ पे लिखा भी है, आप लोग देख सकते हो, ओके. सी गाइस, आई बिलीव इन कन्वेइंग यू द कंसेप्ट. मैं रीडिंग आउट द स्लाइड्स आई डोंट बिलीव, सो आप लोग स्लाइड्स पे फोकस करते जाओ और मेरा एक्सप्लेनेशन यू कैन कोरिलेट, बट आई विल फोकस ऑन द कंसेप्ट में ही, ओके. नेक्स्ट हम देखते हैं विंड इरोजन, ओके. इन केस ऑफ विंड इरोजन, विंड इज, रिमेंबर फर्स्ट ऑफ ऑल, इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एजेंट ऑफ फिजिकल वेदरिंग, ओके. एंड विंड हैज गॉट सम इरोसिव एंड ट्रांसपोर्टिंग पावर, ओके. इसका जो एक्शन है, विंड इंपार्ट्स अ वेरी एग्रेसिव एक्शन, ओके. सैंड स्टॉर्म, आप सभी ने सैंड स्टॉर्म सुना होगा, व्हिच इज मोर प्रोनाउंस्ड इन डेजर्ट एरियाज, दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर फिजिकल डिसइंटीग्रेशन ऑफ रॉक्स, ओके. व्हेन द विंड स्टॉर्म विल टेक प्लेस, यू नो दैट विल कैरी ऑन द मेनी पार्टिकल्स फ्रॉम द अर्थ विद इट, एंड दैट विल मूव इन अ ग्रेट स्पीड, ओके. तो ये स्पीड, व्हेन इट विल स्ट्राइक द सर्फेस ऑफ द रॉक्स, देयर विल बी डिसइंटीग्रेशन, ओके. बिकॉज द विंड इज कंप्लीटली लोडेड विथ सैंड एंड सिल्ट पार्टिकल्स, ओके. तो जब ऐसे सर्फेसेस होगा जहाँ पे ऑलरेडी टेम्परेचर ने एक इम्पैक्ट डाल के रखा है, क्या होगा, ये जो कवरिंग है ऊपर का सर्फेस है, वो हवा के कारण वो चला जाएगा उड़ के, ओके. तो टेम्परेचर, विंड, दे क्रिएट्स एन इम्पैक्ट इन दिस फैशन, ओके. सी, ये सब एक कंसेप्ट है, आपको जानना है. फिजिकल वेदरिंग उतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है एज पर केमिकल वेदरिंग इज कंसर्न, बट आपको कंसेप्ट जान के रखना है, ठीक है. नेक्स्ट हम देखते हैं एक्शन ऑफ फ्रीजिंग. एक्शन ऑफ फ्रीजिंग में कुछ खास नहीं है. एक्शन ऑफ फ्रीजिंग इन व्हाट हैपेंस, यू नो, इन सम प्लेसेस, इन इन प्लेसेस जहाँ पे यू नो वाटर बॉडीज रहते हैं, पत्थर के क्रैक्स के बीच पानी रहता है या पानी जाता है, व्हेन दैट फ्रीजेस ड्यू टू सम कंडीशंस ऑफ टेम्परेट कंडीशंस, लो टेम्परेचर. तो व्हाट हैपेंस व्हेन इट फ्रीजेस, ओके, इट एक्सर्ट्स अ ट्रिमेंडस प्रेशर, ओके. तो वो जो प्रेशर क्रिएट करता है, दैट ब्रिंग्स क्रैक्स ऑन द रॉक्स. एक सिमिलर एग्जाम्पल आपको देता हूँ, वेन यू पुट ए कोका कोला बॉटल इन योर डीप फ्रिज, इट मे क्रैक और ब्रेक. तो सिमिलर कंसेप्ट इज हियर इन केस ऑफ फ्रीजिंग अमिड फिजिकल वेदरिंग, ओके. सो ये होता है बिकॉज ऑफ द फ्रीजिंग ऑफ वाटर, विच इम्पार्ट्स ए ट्रिमेंडस प्रेशर ऑन द रॉक इन द क्रैक्स एंड क्रेविसेस प्रेजेंट, ओके. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इज
एक्शन ऑफ वाटर। ये गाइस बहुत इजी है, बहुत इंपॉर्टेंट भी है, मैं आपको समझाता हूं क्या है कंसेप्ट। सी डिसइंटीग्रेटिंग, ट्रांसपोर्टिंग, डिपोजिटिंग, तीन कीवर्ड्स आप याद रखो। सी डिसइंटीग्रेटिंग मीन्स आप ये सीधा पिक्चर पे ध्यान दो, कहीं पे कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, स्टडी विद मी, ओके, स्टडी विद मी, यू विल नेवर फॉरगेट। ये फ्लो, वाटर फ्लो स्पीड में जा रहा है, बहुत फास्ट जा रहा है। तो जो ये बैंक है, जो पत्थर का बैंक है, आई थिंक बैंक यू अंडरस्टैंड, ओके, बैंक में जो पत्थर है वहां पे एक ट्रिमेंडस एक कटिंग फोर्स वाटर एग्जर्ट कर रहा है, ओके, वाटर इज अप्लाइंग ए ट्रिमेंडस कटिंग फोर्स ऑन द बैंक ऑफ दिस रॉक्स, साथ में इट इज कैरिंग अवे द पार्टिकल, सो दैट इज कॉल्ड ट्रांसपोर्टिंग, मतलब साथ में लेते हुए आगे बढ़ना, इसको तोड़ना इज डिसइंटीग्रेटिंग एंड डिपोजिटिंग इज आई एम एक्सप्लेनिंग। नाउ ये जो वाटर आप देख रहे हो यहाँ पर बहुत फ्लो है, यू कैन स्टैंड देयर, बट ए टाइम विल कम व्हेन द वाटर फ्लो विल डिक्रीज। अभी जैसे ये शायद पहाड़ से शुरू हुआ है, फ्रॉम द सोर्स, फ्रॉम द माउंटेन, ए टाइम विल कम व्हेन द स्पीड विल डिक्रीज। लेकिन इस पानी में तो ऑलरेडी बहुत सारा सेडिमेंट्स है, ये तो ऑलरेडी बहुत सारा सैंड, सील्ट, क्ले, एक्स वाई जेड लेके वो जा रहा है। एक टाइम आएगा जब जब इसका फ्लो स्लो हो जाएगा, जो सेडिमेंट्स है वो अनलोड कर देगा, ओके, ये आ रहा है वाटर, एट अ टाइम इट विल अनलोड, मतलब जो इसका डिपोजिशन है वो जमीन में वो दैट विल लीक आउट, ओके। एट द टाइम वहां पे जो सॉइल फॉर्म होगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे एलुवियम, ध्यान में रखना एलुवियम। अगर ये पानी सीधा समुंदर में जाके मिल रहा है, देन द सॉइल देयर दैट विल कॉल एज मैराइन, ओके, ध्यान में रखना। और अगर लेक में जाके डिपॉजिट हो रहा है, देन विल कॉल इट एज लैक्यूस्ट्राइन। तीन टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, रिपीटिंग अगेन, मैराइन, लैक्यूस्ट्राइन, एलुवियम, ओके। तो इसलिए डिसइंटीग्रेटिंग, ट्रांसपोर्टिंग एंड डिपोजिटिंग एजेंट, ओके। सो एंड ये जो आगे बढ़ेगा ये अपना रास्ता बनाएगा अपने फ्लो के हिसाब से, ओके। ये जो वेलोसिटी है इट्स ऑलमोस्ट 9th power, ओके, मीन्स अगर एक वाटर का अगर जो वेलोसिटी देखा जाएगा, देयर इज वन पर्टिकुलर वैल्यू, 9th power ऑफ इट्स वेलोसिटी, इसका जो पावर है कैरी का, रेवाइन मीन्स इट इज द नेक्स्ट फॉर्म ऑफ ए गली, ओके। सो इतना सा ही कॉन्सेप्ट है, क्वेश्चन आपको एलुवियम, मैराइन एंड एक और मैंने क्या बोला था अभी, लैक्यूस्ट्राइन, वही से आपको पता हो। लास्ट वन, एक्शन ऑफ ग्लेशियर। ग्लेशियर का क्या है गाइस, आज के जेनरेशन में, 21st century, ग्लेशियर इज नॉट ए प्रोनाउंस्ड एजेंट ऑफ फिजिकल वेदरिंग, क्योंकि अभी वी आर स्टडिंग अबाउट क्लाइमेट चेंजेस, ग्लोबल वार्मिंग, मेल्टिंग ऑफ स्नोस, डिस्ट्रक्शन ऑफ सम हैबिटेट इन द एंटार्क्टिक, टेम्परेट कंडीशंस, तो अभी के जनरेशन में ये उतना प्रोनाउंस नहीं है, बट एक टाइम पे ये था इन द टेम्परेट कंडीशंस। क्या होता था, बिग बोल्डर्स ऑफ आइस, ओके, दे यूज टू यू नो कंटिन्यू मूविंग, ओके। तो जब ये चलता था इन सिमिलर वे, द आइस और द ग्लेशियर, दे यूज टू कट एंड ट्रांसपोर्ट द मेटेरियल्स विद इट, शायद कोई पत्थर है सामने तो पत्थर को तोड़ते हुए आगे लेते हुए जाना, ओके। सो ये ग्लेशियर इन अ सिमिलर वे, इट यूज टू एग्जर्ट ए ट्रिमेंडस प्रेशर ऑन द ह्यूज बोल्डर्स और रॉक्स प्रेजेंट, ओके। सो इन अ सिमिलर वे ये रॉक्स को ब्रेक करता था, क्लियर। आप एक एग्जाम्पल याद रख सकते हो, कांगरा वैली ऑफ हिमाचल प्रदेश, ओके, कांगरा वैली ऑफ हिमाचल प्रदेश इज एन एविडेंस ऑफ ग्लेशियर एक्टिविटी। तो ग्लेशियर मतलब ठंड, बर्फ की जगह में, कांगरा वैली ऑफ हिमाचल प्रदेश, हिमाचल इज अ टेम्परेट स्टेट, वी नो, नॉट टेम्परेट स्टेट, बट यू कैन से इंडिया तो ट्रॉपिकल कंट्री है, इंडिया सब ट्रॉपिकल कंट्री, बट हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, वी नो दोस प्लेस विथ माउंटेन स्नोज, ओके। एक बात और मैंने यहाँ पे बताना भूल गया, ये जो आप रॉक देख रहे हो, आई फॉरगॉट टू मेंशन दिस, ये क्या है, दिस इज ए मशरूम रॉक, ये
विंड इरोशन के वजह से ऐसा शेप लिया है, विंड इरोशन की वजह से ये ऐसा शेप लिया है, ओके। सो दिस इज योर विंड इरोशन का इंपैक्ट मशरूम रॉक, क्योंकि इसका शेप मशरूम जैसा है। ये हमारा लास्ट क्लास का टॉपिक था, वेदर वेदरबिलिटी ऑफ डिफरेंट मिनरल्स। सो यहाँ पे गाइस कुछ खास नहीं है, यहाँ पे आपको इतना सा याद रखना है, एक सीक्वेंस है, ओके। जो हम मिनरल्स को स्टडी करेंगे, विल स्टडी द मिनरल्स, ओके, इन द सॉयल अंडर वेरियस यू नो एनवायरमेंटल कंडीशंस, ओके। तो देयर इज अ जनरलाइज्ड सीक्वेंस ऑफ द रेट ऑफ वेदरिंग, कि वो किस रेट पे ब्रेक होगा, कौन आगे ब्रेक होगा एंड हु विल बी डिसइंटीग्रेटिंग लेटर। क्वेश्चन जहां से पुट अप होगा, आई विल हिट दैट प्लेस। आप देखो यहाँ पे क्वार्ट्स क्या लिखा है, मोस्ट स्टेबल। आपको ये चीज समझना पड़ेगा, ओके, मीन्स क्वार्ट्स इज मोस्ट रेजिस्टेंट टू वेदरिंग। क्वार्ट्स के बाद अगर कुछ है तो वो है डायमंड, ओके, व्हिच इज कंप्लीटली मेड अप ऑफ एलॉय ऑफ कार्बन। याद रखना है क्वार्ट्स सीक्वेंस, क्वार्ट्स के बाद माइका, माइका मतलब दो माइका है, ब्लैक माइका एंड व्हाइट माइका, मस्कोवाइट एंड बायोटाइट। उसके बाद आपका फील्डस्पार, तो फील्डस्पार आपका तीन फील्डस्पार आता है, पोटासिक फील्डस्पार, सोडियम फील्डस्पार एंड कैल्शियम फील्डस्पार। तो आपको ये याद रखना है, ओके। लास्ट में फास्ट एंड लास्ट इज ऑलवेज इंपॉर्टेंट, ओलिविन, ओलिविन इज लीस्ट वेदर। उसके बाद भी अगर कुछ मिलेगा वो है आपका जिप्सम, ओके, वो है आपका जिप्सम। गाइस टेक ए लुक इनटू दिस पिक्चर, ये मैंने आपका बेडरॉक और रेगोलिथ मैंने हाईलाइट किया है। ए प्लस बी प्लस सी इज रेगोलिथ, उसके नीचे का पोर्शन है बेडरॉक। प्लीज डोंट कंफ्यूज, प्लीज डोंट कंफ्यूज, ओके। सो ओलिविन लीस्ट स्टेबल, मोस्ट स्टेबल क्वार्ट्स, ओके, इन दिस चार्ट। ये है आपका गोल्डिच वेदरिंग सीक्वेंस, सीक्वेंस ऑफ गोल्डिच 1938। ये यू हैव टू स्टडी। बहुत बच्चों को ये कंफ्यूजन है, आई हैव रिसीव्ड मेनी मैसेजेस फ्रॉम यू गाइस दैट सर रॉक से मिनरल है, मिनरल से रॉक है, क्या है सीन। ऑलवेज रिमेंबर दैट रॉक इज अ कंपोजिशन ऑफ मेनी मिनरल्स, ओके। सो रॉक विल डिसइंटीग्रेट, वेदरिंग ब्रेक होगा, फिजिकल केमिकल बैल टू रेगोलिथ, ओके, टू रेगोलिथ मतलब ए प्लस बी प्लस एन। फ्रॉम रेगोलिथ आपका सॉयल फॉर्मिंग फैक्टर्स काम करेगा, यहाँ पे बहुत सारे फैक्टर्स काम करेगा, उसके बाद आपका सॉयल बनेगा। तो रेगोलिथ इज ए इंटरमीडिएट फैक्टर, इंटरमीडिएट पैरामीटर, तो आपको ये याद रखना है, ओके। सो ये आपका सॉयल कंपोजिशन, आज मैं जस्ट मैंने पहले डिस्कस किया हुआ है ये, आई जस्ट वो वन रैपिड फायर दिस पार्ट। 50% सॉलिड, 50% पोर, 50% सॉलिड में 45% मिनरल एंड 5% ऑर्गेनिक मैटर, एंड 50% पोर स्पेसिस में 25% एयर एंड 25% वाटर, ओके। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। कंपोजिशन ऑफ सॉइल वी हैव सीन, वेदरेबिलिटी ऑफ डिफरेंट मिनरल्स वी हैव सीन, फिजिकल वेदरिंग एंड इट्स इंपैक्ट विद पिक्टोरियल डेमोन्स्ट्रेशंस, we've seen the soil profile and the various horizons, and I have given you a full packed explanation, okay. So that's all for today. Stay connected, please subscribe to our channel for regular back to back sessions and classes. Till I come up with something more exciting and more interesting, stay tuned and connected. Thank you, thanks for the session.